क्या कहूँ बाजी, हम तो सब डूब गए। न कोई छत है न कोई क्या है, कोई भी नहीं है हमारे पास, कुछ नहीं है बाजी। क्या करूँ, कहाँ जाऊँ, इतना भी नहीं है जो हम, पानी भी हमारे पास नहीं है जो हम अपने बच्चे को पिलाऊँ। पानी भी दूर है। जे सैलाब वाला पानी कौन पीता है बाजी, कौन पिए जे सैलाब वाला पानी। कहाँ जाऊँ, रोड पर बैठा हूँ।